सो गाइस हम लोग आ गए सापुतारा घूमने के लिए और हम लोग देखो यहाँ पे अकेले और यहाँ का व्यू आपको बता दूँ भाई। ये देखो भाई यहाँ का व्यू एकदम नेक्स्ट लेवल व्यू है भाई। इतना अच्छा दिख रहा है यहाँ पे, बहुत अच्छा। और हम लोग यहाँ पे खड़े एंजॉय करते हुए आप लोग देख सकते हो। सॉरी भाई बहुत बहुत अच्छा है भाई। यहाँ से दूर जाने का हम लोगों को मन नहीं हो रहा है।